Hello, good morning student. In previous video we are seen our exercise first point 3 of question number 1 to 5. Now today we are going to start our exercise 1.3 of question number 6, which is that a certain freezing process requires that room temperature be lowered from 40 degrees Celsius at the rate of 5 degrees Celsius every hour. What will be the room temperature 10 hours after the process begin? Means वो हमें क्या कह रहे हैं कि एक रूम का टेम्परेचर जो है वो 40 डिग्री सेल्सियस है. ओके, देन वो क्या कर रहे हैं, एवरी आवर इट इज डिक्रीजेस 5 डिग्री सेल्सियस ऑफ टेम्परेचर. मीन्स वो जो 40 डिग्री सेल्सियस है वो रूम का टेम्परेचर, और वो हर घंटे 5 डिग्री सेल्सियस से डिक्रीज कर रहे हैं, मीन्स कम कर रहे हैं, घटा रहे हैं. ठीक है, What will be the room temperature 10 hours after the process begin? Means 10 घंटे के बाद, after 10 hours, उस room का temperature क्या रहेगा? Understand? तो हमें क्या करना है? Solution. First of all, हमें जो given है इस question में वो हम लिखेंगे. So current temperature of room 40 डिग्री सेल्सियस. यस, करंट रूम का टेम्परेचर, रूम का करंट टेम्परेचर क्या है, 40 डिग्री सेल्सियस. एंड देन व्हाट ही टोल्ड, नाउ चेंज इन टेम्परेचर आफ्टर 10 आवर्स. हम लोग पहले 10 आवर्स के बाद, मींस हम लोग 5 से अगर उसका रूम टेम्परेचर डिक्रीज करते हैं तो आफ्टर 10 आवर्स के बाद वो टेम्परेचर कितना होगा, 10 मल्टीप्लाइड बाय 5. सो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, 50 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा. मींस अगर 5 से अगर 10 आवर्स अगर उसको टेम्परेचर डिक्रीज करते हैं तो 50 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा. नाउ द नेक्स्ट इज, नाउ द टेम्परेचर आफ्टर 10 आवर्स. ओके, सो 40 माइनस लेंगे हम लोग क्योंकि डिक्रीज कर रहे हैं. ओके, 40 माइनस 50, क्योंकि हमने यहाँ पर फाइंड आउट कर दिया है कि आफ्टर 10 आवर के बाद वो टेम्परेचर क्या रहेगा, इट इज माइनस 50 डिग्री सेल्सियस. तो हम इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे. सो 40 माइनस 50 इट इज 10, बट साइन कौन सा आएगा, बिग नंबर का आएगा, सो माइनस 10 डिग्री सेल्सियस. जब वो प्रोसेस करेंगे, अगर वो हर घंटे 10 आवर्स को 5 डिग्री सेल्सियस से अपना टेम्परेचर डिक्रीज करेंगे, नीचे लाएंगे, तो एट द एंड 10 आवर्स के बाद उनके रूम का टेम्परेचर क्या रहेगा, माइनस 10 डिग्री सेल्सियस. अंडरस्टैंड स्टूडेंट, नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट एग्जाम्पल. In the 7th question, in a class test containing 10 questions, 5 marks are awarded for every correct answer and minus 2 marks are awarded for every incorrect answer and 0 for question not attempted. Means, एक क्लास में टेस्ट कंटेंट किया हुआ है, उसमें दिए हमने अगर 5 marks वो हर करेक्ट आंसर पर देंगे, means 10 marks का क्वेश्चन, 10 marks का टेस्ट, 10 question का टेस्ट है वो, तो Each question have 5 marks. That question are correct. Means जो correct answer रहेंगे उनके हर question को 5 marks मिलेंगे. And every incorrect answer minus 2 marks. Okay? जो incorrect answer रहेंगे उनको minus 2 marks रहेंगे. And 0 for question not attempted. और 0 marks उसको मिलेंगे जो question जितने question वो नहीं करेंगे. ठीक है? तो अगर first part is Mohan get 4 correct answer and 6 incorrect answer, what is score? Means Mohan के Mohan ने जो है उसने 4 correct answer लिखे हैं and 6 incorrect answer लिखे हैं, तो Mohan का score कितना है? So what we have to do here? हम लोग यहाँ पर लिखेंगे solution, marks obtained, correct answer.
फोर फाइव जा 20 मार्क्स मिले उसको हर करेक्ट आंसर पर. ठीक है, नाउ एंड मार्क ऑब्टेन इन करेक्ट how much incorrect answer it is 6. so 6 multiplied by incorrect answer के लिए कितने marks दे रहे हो minus 2 marks दे रहे so multiplied by minus 2 it is minus 12. ठीक है, क्योंकि हम लोग plus minus minus हो रहा है 6 2 जा 12 होता है. so what we have to do तो उसका total score है total score is equal to 20 marks plus 12 marks. Okay, so 20 plus minus minus here 12 and 20 minus 12 it is 8. So Mohan ka jo total score hai wo 8 marks hua hai. Now let's come to the next part. In the second part, Reshma gets 5 correct answer and 5 incorrect answer. What is her score? So mark obtain correct answer means 5 correct answer likhe usne. So 5 multiplied by correct answer ke liye kitne marks hai yahan par 5 are 25 marks ho gaye correct answer ke liye. Mark obtain incorrect answer कितने इनकरेक्ट है 5 इनकरेक्ट. सो 5 मल्टीप्लाइड बाय माइनस 2 इट इज माइनस 10. ओके, नाउ द टोटल मार्क्स टोटल स्कोर इज इक्वल टू 25 प्लस माइनस 10. 25 माइनस 10 हो जाएगा यहाँ पर, सो इट विल बिकम 15 मार्क्स. ओके, मीन्स रेशमा को कितने मार्क्स मिले हैं 15 मार्क्स मिले हैं. Now let's come to the third part. Now the third part, Hina gets 2 correct and 5 incorrect answer out of 7 question she attend. What is her score? The Hina solution mark obtained correct answer. How much correct answer she will? 2. So 2 multiplied by 5 is 10. Okay. Now the incorrect. It is how much incorrect? 5. Okay. So 5 multiplied by minus 2. It will be minus 10. Now what she what out of 7 question she attempt means usne 10 में से 7 question उसने attempt किए हैं. So left जो है left how much it is mark obtained not attempt. उसने कितने question attempt किए हैं 3 multiplied by जो not attempted questions रहते हैं उनके कितने marks का वहाँ पर define किए 0. So it is 0. 3 multiplied by 0 it is 0. Therefore total score is equal to 10 plus minus 10 plus 0. So 10 plus minus minus 10 plus 0. It will get here 0. तो हिना को कितने मार्क्स मिले हैं 0 मार्क्स. तो आपको 0 मार्क्स नहीं मिलने चाहिए, इसलिए आपको क्या करना है पढ़ाई करनी है. Now let's come to the next question. Now in 8th question, a cement company earns a profit of Rs. 8 per bag of grey cement sold and a loss of Rs. 5 per bag of grey cement sold. Means एक company है, cement company, उसमें उसको profit और loss का में निकालना है. तो जो cement company है, वो एक bag के ऊपर Rs. 8 प्रॉफिट कमाती है जब वो व्हाइट सीमेंट एक बैग सोल्ड करती है. ठीक है, एंड द ग्रे सीमेंट सोल्ड करने के बाद वो 5 रुपीज से लॉस में रहती है. ठीक है, तो इसका फर्स्ट पार्ट हमें देखना है कंपनी सेल्स 3000 बैग ऑफ व्हाइट सीमेंट एंड 5000 बैग ऑफ ग्रे सीमेंट इन मंथ
व्हाट इज इट्स प्रॉफिट और लॉस. सो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे सॉल्यूशन. पहले हम लोग प्रॉफिट निकाल लेते हैं. प्रॉफिट ऑफ सर्टेन व्हाइट बैग. ओके, उसने कितने व्हाइट बैग सोल्ड किए हैं? 3000. और प्रॉफिट के लिए कितना है अगर व्हाइट बैग सोल्ड करते हैं तो 8. सो 8 is 24 मीन्स 24,000 प्रॉफिट वो एक मीन्स 3000 बैग के ऊपर कमाती है. नाउ द लॉस ऑफ सर्टेन ग्रे बैग. कितने बैग उसने ग्रे सोल्ड किए हैं? 5000. ठीक है. और लॉस कितने से होता है अगर वो ग्रे बैग सोल्ड करते हैं तो? ₹5 से. सो वी हैव टू राइट इट 5 मीन्स 25,000 वो लॉस में है. सो व्हाट वी हैव टू डू कि हमें यहाँ पर करना है कि प्रॉफिट इज लेस देन लॉस. करेंगे प्रॉफिट इज लेस देन लॉस क्योंकि लॉस बड़ा हुआ है हमको ज्यादा हुआ है और प्रॉफिट कम हुआ है. अंडरस्टैंड? सो टोटल लॉस हम लोग निकालेंगे. टोटल लॉस इज इक्वल टू 25,000 माइनस 24,000. तो टोटल लॉस उनको कितना हुआ है? 1000 रुपीज टोटल लॉस उनको हुआ है. अंडरस्टैंड? नाउ लेट्स कम टू द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन. In the second part, what is the number of rides in a bag? It must to save neither profit nor loss if the number of grey bags sold 6,400 bags. Means second part में हमें क्या निकालना है कि उसने 6,400 grey bags sold कर दिए. Means अभी उसका loss हुआ है. ठीक है, तो हमें इस month में इतने व्हाइट सीमेंट बैग सेल करने हैं कि इसके बराबर आ जाए. मीन्स उस कंपनी का लॉस भी ना हो और प्रॉफिट भी ना हो. मीन्स इक्वल इक्वल सारी चीजें हो जाए. तो वो तो 6,400 ग्रे बैग सीमेंट सोल्ड कर चुका है. सो व्हाइट बैग सीमेंट बैग्स टू बी सोल्ड. तो उसने कितने व्हाइट बैग सोल्ड किए होंगे? तो हम लोग यहाँ पर फिलहाल x ले लेते हैं. ठीक है. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, पहले हम लोग लॉस निकालेंगे. लॉस सर्टेन ग्रे बैग कितने सोल्ड किए उसने? 6,400. और लॉस करने के बाद कितना होता है उसका? लॉस कितने से होता है? ₹5 से. तो हम लोग यहाँ पर लिख निकाल लेते हैं 5 0 0 0 5 0 0 5 4 20 8 2 5 6 30 and 2 8 it is 32,000. मीन्स उसका 32,000 का लॉस हुआ है. ठीक है, तो अभी हमें क्या करना है? प्रॉफिट इज इक्वल टू लॉस. प्रॉफिट इज इक्वल टू लॉस हमें करना है. तो हमारा जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट को हम लिखेंगे 8 मल्टीप्लाइड बाय x क्योंकि हमारा सपोज ये x बैग है जो हमने सोल्ड किए हैं और हमारा प्रॉफिट कितना है? 8 है. तो हम लोग क्या लिखेंगे इसको? 8x. ठीक है, तो अभी हम लोग क्या करेंगे? प्रॉफिट इज इक्वल टू लॉस हमें करना है. तो प्रॉफिट हमारा क्या है? 8x इज इक्वल टू 32,000. ठीक है, तो x को हमें फाइंड आउट करना है. x इज इक्वल टू 32,000 डिवाइडेड बाय 8 करेंगे हम लोग. यस, सो 8 4 32 होगा. सो 4 1 2 3 ये 3 0 हम लोग इसके पीछे लगाएंगे. तो उसको कितने बैग सोल्ड करने पड़ेंगे? 4000 बैग उसको सोल्ड करने पड़ेंगे ताकि उसका प्रॉफिट भी ना हो और लॉस भी ना हो. अंडरस्टैंड स्टूडेंट? नाउ द क्वेश्चन नंबर 9, रिप्लेस द ब्लैंक विद द इंटीजर्स टू मेक इट्स अ ट्रू स्टेटमेंट. ये जो 9th क्वेश्चन है आपको खुद से करना है. इट इज योर होमवर्क एंड अवर वन
exercise 1.3 completed here. You have to solve in your notebook in your home. Okay, that is your homework. I hope you will be understand this exercise. Next topic we will see in our next video. Thank you. Have a good day.